प्रकृति का दिया हुआ बहुत ही सुंदर जगह रकसगंधा वाटरफॉल, जहां हजारों सैलानी पिकनिक मनाने आते हैं और यह जगह छत्तीसगढ़ राज्य के सरगुजा जिला के अंतर्गत बलंगी गांव पर स्थित है। तो दोस्तों, सबसे पहले आप सभी को नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं व बधाई। ईश्वर सदा आप लोगों को स्वस्थ रखे। तो दोस्तों, आज हम लोग भी इस सुंदर जगह में आए हैं पिकनिक मनाने। तो यह वीडियो पूरा देखिए, बहुत ही सुकून पहुँचाने वाला जगह है। पानी ले लेके ज़्यादा ना बने। दीदी हम खींचेंगे।
अरे बाप थोड़ा सा बढ़िया जगह खाओ। चावल दे दो। चावल दे दो। नीचे कर। ये चाची पन्नी